Okay, good morning and welcome to all of you in this query sessions. Okay, out of all the 8 chapters which are there in the first term, today I'll be doing what your problems going to be sorted out today. So let's begin with the first question. Okay, the first question is roughage. What is roughage? So roughage is a kind of what? Dietary fibers. ऐसे food items जिनमें fibers present होता है, they act as a roughage. Okay. Dietary fibers, रेशे वाले क्या होंगे? साग सब्जी या grains जिनमें fibers present होता है, या कहें कि क्या present होगा? रेशे present होते हैं, that I will call as roughage. What is the function of this roughage? They first of all, what they used to do when we will intake these kind of food items, जब हम इनको खाते हैं रफेज वाले फूड आइटम्स को, तो क्या होता है? दे हेल्प टू एब्जॉर्ब वाटर इन लार्ज क्वांटिटी. ये क्या कहते हैं? वाटर को एब्जॉर्ब करके रखते हैं. और वाटर का काम क्या है? इट हेल्प टू गेट आउट अनडाइजेस्टेड फूड. जो खाना डाइजेस्ट नहीं हो पाता, उसको फीसेस के फॉर्म में, स्टूल के फॉर्म में आपको आपकी बॉडी से इजी वे में क्या करते हैं? ये मूव आउट करते हैं. ठीक है, तो ये है रफेज का काम. They are present in the form of food, okay, and they are called as the dietary fibers. They are responsible for taking out unwanted or undigested food out from your body. Is it clear? Okay, so this is the first question we have done. What is roughage? Example of a roughage is, now grains are there. If we will talk about flour. आटे की बात करें तो जो चोकर प्रेजेंट होता है, दैट काइंड ऑफ हस्क जिसे कहते हैं शायद, ठीक है, तो जो चोकर प्रेजेंट होता है वो किसका काम करता है? रफेज का काम करता है. इसलिए कहते हैं अवॉइड ईटिंग मैदा एंड स्टार्ट ईटिंग व्हाट? व्हीट फ्लोर. या फिर आप ऐसे ग्रेन्स खाइए जिसमें रफेज का अमाउंट ज्यादा हो. बाजरा खाइए, मक्का खाइए, मेज. इफ यू ईट मेज यू विल गेट मोर एंड मोर फाइबर. ओके, मेज these day corn or maize are very very easy to get. It is easily available in the market and it is a richest source of what? Fiber. Fruits mein bhi bahut sare fibers hain. Vegetables, saag, agar aap leafy vegetables khate hain, that also you can get what? Roughage. Except that this sweet potato, corn jise aap hindi mein kehte hain, if you will eat that, in that also you will get roughage. Rese hote hain present. So these ultimately help in your digestion process. ये आपकी digestion process, खाने के digestion में क्या करते हैं? Help करते हैं, जिससे आपको digestion problem नहीं होता. ठीक है, so this was all about roughage. Second question is, what is phosphorus? Okay, so the next question is, what is phosphorus? Phosphorus is an element. एक एलिमेंट है. जैसे बहुत सारे एलिमेंट आपने पढ़े होंगे, हाइड्रोजन सुना होगा, ऑक्सीजन सुना होगा, नाइट्रोजन सुना होगा, तो ये सारे एलिमेंट होते हैं जो कि नेचर में प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, या तो वो खाने के फॉर्म में प्रेजेंट हो, या वो रॉक वगैरह, पत्थर, मिनरल्स के फॉर्म में प्रेजेंट हो. तो दिस फॉस्फोरस इज अ काइंड ऑफ, वी कैन से इज अ मिनरल. एक मिनरल है जो कि क्या करता है? It help to protect our body from what? It help to protect our body from what? किस body part को ये effect करता है? किस body part के formation में help करता है? तो it help in the formation of teeth and in somewhere it can help for the formation of bones also. Okay? So this is, we can say, as a mineral we are intaking. आपने पढ़ा होगा nutrient are of 6 type, 7 type, whatever. Carb means carbohydrate, then protein, that. Then fat, after that vitamin, then mineral, then roughage and water. So out of these 7 nutrients, 3 are very very important. First is carbohydrate, second is protein, and third is fat. ठीक है, लेकिन vitamin और mineral भी बहुत ज़्यादा important है. Mineral help in what? Help in different different body formation. Like calcium क्या करता है? Bone का formation करता है. Phosphorus teeth का formation करता है. Iron is also kind of mineral which help in the formation of blood in your body. तो तरह तरह की जो formations हैं उनमें वो क्या करता है? Mineral help करता है.
फॉस्फोरस एक मिनरल है और इसका सिंबल प्रेजेंट होता है, सिंबल है कैपिटल पी, कैपिटल पी से रिप्रेजेंट करते हैं, इट्स अ शॉर्ट वे और इट्स अ सिंबल टू रिप्रेजेंट फॉस्फोरस। जैसे मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कल कि कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला CuSO4 है, नाम लिखेंगे तो इट विल बिकम व्हाट, इट विल बी इन द एक्सपेंडेड फॉर्म, कॉपर सल्फेट वर्ड्स में लिखेंगे। लेकिन अगर आपको फॉर्मूला लिखना होगा कॉपर सल्फेट का तो सिंपली यू यूज टू राइट व्हाट, CuSO4। वैसे ही ठीक ऐसे ही फॉस्फोरस को रिप्रेजेंट कैपिटल पी से करते हैं, we used to represent phosphorus with capital P, and phosphorus is a kind of mineral which help in the formation of teeth. Okay, next is float and sink. Float matlab tairna and sink matlab doob jana. So in material sorting material into group we have read this topic, I think float and sink. On the basis of this, we can categorize things that few things are there which can float easily on water, and few things are there if you will put them in water, they used to sink. Like अब चना जब भिगोते हैं तो जो खाली जो कीड़े खा जाते हैं चने को वो ऊपर float करते रहते हैं, लेकिन जो heavy रहता है वो settle down हो जाता है। ऐसे ही when you will put potato in water, it used to sink in water. But when you put chili in water, अगर आप हरी मिर्च को पानी में डालते हैं, it started floating on water. तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो float करती हैं पानी में और कुछ चीजें हैं जो sink कर जाती हैं, ठीक है? तो float और sink का मतलब यही होता है। तो on the basis of this, we can categorize things. आपको अगर बहुत सारी चीजें दी हुई हैं, तो आप उसको categorize इस basis पे भी कर सकते हैं कि कुछ चीजें पानी में क्या हो जाती है float और कुछ चीजें sink, okay? Like मलाई present on milk. Used to float on milk, but as you will put sugar in it, sugar float नहीं करता, sugar gets settled down at the bottom, okay? तो कुछ चीजें हैं जो float करेंगी, कुछ चीजें हैं वो sink डूब जाएंगी। Next is magnetic substance. What are called magnetic substance? The substance which attract what? Iron towards itself is what called magnetic. Sorry, the substance which attract a magnet towards itself. Is what called magnetic substance. ऐसे substance जो magnet के magnet को क्या करें attract करें, या ऐसे substance जो magnet में चिपक जाएं, उनको क्या कहते हैं magnetic substance कहते हैं. And ऐसे substance के example हैं like iron is the best magnetic substance. Then cobalt is a magnetic substance. So दो ऐसे substance हैं. Tin भी होगा is a magnetic substance. Iron, cobalt and tin are थ्री मैग्नेटिक सब्सटेंस जो मैग्नेट में चिपक जाते हैं या मैग्नेट उनसे चिपक जाता है, तो ऐसे सब्सटेंस को कहते हैं मैग्नेटिक सब्सटेंस। तो ये भी एक तरीका है जिससे हम चीजों को क्या कर सकते हैं सेपरेट आउट कर सकते हैं। लाइक व्हेन यू विल आई होप यू ऑल हैव सीन द कबाड़ी वाला विच आर पिकिंग अप व्हाट ऑल द कचरा गार्बेजेस, ओके? तो वो क्या करते हैं कबाड़ को ले जाते हैं और एक जगह डंप करते हैं। Huge heap of dump they used to do at one place. क्या करते हैं एक जगह वो सारे गार्बेज को कलेक्ट करते हैं और फिर उसके बाद क्या होता है विद द हेल्प ऑफ दिस मैग्नेटिक सब्सटेंस हम वहां से मैग्नेटिक चीजों को अलग अलग कर लेते हैं। कबाड़ी वाला क्या करता है पेपर भी ले जाता है, दे यूज टू टेक आयरन ऑल्सो, दे यूज टू टेक ग्लास मटीरियल ऑल्सो, कांच के बनी चीजों को भी वो ले जाते हैं, ठीक है? तो हर चीजों को वो क्या करते हैं एक साथ रख देते हैं एंड विद द हेल्प ऑफ मैग्नेटिक सब्सटेंस जब आप मैग्नेट को उस कचड़े के पास ले जाएंगे तो व्हाट यूज्ड टू हैपन जितने भी सब्सटेंस लोहे के बने होंगे टिन के बने होंगे और कोबाल्ट के बने होंगे वो सारे क्या हो जाएंगे उस मैग्नेटिक सब्सटेंस में चिपक जाएंगे। चिपक जाएंगे तो क्या बचेगा सिर्फ प्लास्टिक के सामान बचेगा एंड द थिंग विच इज मेड फ्रॉम पेपर वो चीजें अलग अलग हो जाएंगी, ठीक है? तो दिस इज द वे थ्रू विच वी आर सेपरेटिंग और सॉर्टिंग मटीरियल्स इनटू सेक्शंस, ठीक है? तो मैग्नेटिक सब्सटेंस वो होते हैं। सप्रेशन सप्रेस करना यानी दबाना, ठीक है? सप्रेस करना यानी दबाना, किसी चीज को कॉम्प्रेस करिए सप्रेस करिए दबाइए। तो किसमें पढ़ा है आपने मेटल जब पढ़ा रहे थे तो मेटल आर हार्ड, जो चीजें हार्ड होती है वो सप्रेस नहीं हो सकती, बट लिक्विड कैन बी प्रेस इजिली। लिक्विड क्या हो सकता है प्रेस हो सकता है और गैस और इजी वे में प्रेस हो जाएगा, ठीक है? तो जो हार्ड सॉलिड चीजें होती हैं उनको कॉम्प्रेस या सप्रेस करना मुश्किल है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन रेडी
आर यू ऑल सेटिस्फाइड विद द आंसर? क्या आपको समझ में आया जो मैंने बताया यहाँ पे? यस मैम, यस मैम, मैम मैंने फर्स्ट फ्लोरस बताइए। टैप रूट, टैप रूट इज अ रूट इन व्हिच वन मेन प्राइमरी रूट इज प्रेजेंट एंड विद दैट प्राइमरी रूट व्हाट इज प्रेजेंट? सेकेंडरी रूट इज प्रेजेंट एंड अलोंग विद द सेकेंडरी रूट टर्शियरी रूट आर अटैच्ड। तो ऐसा रूट जिनमें एक मेन रूट होगा और उसके बाद उसकी सब्सिडरीज होंगी, सब्सिट्यूएंट होंगे, छोटे छोटे पार्ट्स होंगे, उनको क्या कहते हैं? टैप रूट। टैप रूट। नेक्स्ट इज फाइब्रस रूट। फाइब्रस रूट ऐसा रूट है जिनमें कोई भी मेन रूट नहीं होगा। यू कैन नॉट आइडेंटिफाई विच इज प्राइमरी, विच इज सेकेंडरी एंड विच इज टर्शरी। दैट काइंड ऑफ रूट इज वॉट कॉल एज टैप रूट। टैप रूट आप देख सकते हैं ग्रास में। इसके अलावा हाउ वी विल कम टू नो, अगर ये सारे रूट्स जो कहाँ है, मिट्टी के अंदर है, इफ आई टेल यू विदाउट टेकिंग आउट द रूट, जस्ट टेल मी विच इज टैप रूट एंड फाइब्रस रूट। तो जिस भी लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन होगा, जिस भी प्लांट की लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन होगा, वो क्या होंगे? टैप रूट होंगे। ठीक है, टैप रूट में कैसा वेनेशन होता है? रेटिकुलेट वेनेशन होता है। एंड फाइब्रस रूट में कैसा वेनेशन होता है? पैरलर विनेशन होता है। लाइक बनाना इज देयर, ग्रास इज देयर, मेज इज देयर, सो दीज ऑल द प्लांट आर शोइंग विच काइंड ऑफ रूट? फाइब्रस रूट। फाइब्रस रूट में लीफ कैसे होते हैं? पैरलर विनेशन वाले। तो अगर मैं सिर्फ लीफ दूं और पूछूं कि इसके रूट कैसे होंगे तो आपको आना चाहिए, और अगर मैं रूट दूं और कहूं कि बताइए इसके लीफ कैसे होंगे तो पता होना चाहिए कि टैप रूट में रेटिकुलेट वेनेशन होता है और टैप रूट में एक मेन रूट होता है, देन सेकेंडरी, देन टर्शियरी रूट। टॉकिंग अबाउट फाइब्रस रूट, फाइब्रस रूट हैज नो सच काइंड ऑफ मेन रूट। ऑल द रूट आर व्हाट? लुकिंग और लुक लाइक व्हाट? अ मेन रूट। सारे ही रूट आपको मेन रूट की तरह ही दिखाई देंगे। दैट काइंड ऑफ रूट आर व्हाट कॉल्ड फाइब्रस रूट। फाइब्रस, द प्लांट व्हिच बिलोंग्स टू फाइब्रस रूट और द प्लांट व्हिच आर हैविंग फाइब्रस रूट इज हैविंग पैरलर वेनेशन। वो कैसे वेनेशन शो करेंगे? पैरलर वेनेशन शो करेंगे। ओके, नेक्स्ट इज ट्रांसपेरेंट। नाउ दिस बॉटल व्हिच आई हैव होल्डेड इन माय हैंड राइट नाउ, द लिक्विड व्हिच इज प्रेजेंट इनसाइड दिस बॉटल, इज इट विजिबल? दिख रहा है आपको क्लियरली कि क्या है? ये लिक्विड है। तो ये बॉटल क्या है? ट्रांसपेरेंट है, जिसमें आप देख सकते हैं क्लियरली कि रखा क्या है। ठीक है, तो ऐसे को क्या कहते हैं? ट्रांसपेरेंट। बट इफ आई टेक दिस हैंकी and if I want to look behind this hanky what is going on, then I am not able to see anything. So these kind of substance are what called opaque. aise substance ko opaque kehte hain, aur aise substance jinse aap easily kya kar sakte hain, aar paar dekh sakte hain, aise substance ko kehte hain transparent substance. okay, anything else? Is there any question to ask? What is nutrients? Okay, what is, sorry? What is nutrients? Meaning बता दीजिए English. किस चीज की? Heat of animals. Movement of animal. Next. What is nutrients? What is nutrients? Okay. What is food then? Can you tell me what is food? Then I'll tell you what is nutrient. Tell me about food, no? यस, फूड के बारे में बताइए, फिर मैं आपको न्यूट्रिएंट के बारे में बताऊंगी। मैम, समथिंग दैट एनिमल्स और पीपल ईट। And plant is a nutritious substance that, and food is a nutritious substance that plants and animals eat or drink or that plant absorb in order to maintain life and growth. Man, energy for body are plant and animal.
सबसे जनरल जो डेफिनेशन है फूड गिव अस एनर्जी, इतना तो बोल ही सकते हैं. व्हाट इज फूड? फूड गिव अस एनर्जी. कहां से आता है? फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स वी गेट फूड. बेसिक चीज नहीं. यू हाफ ऑफ द स्टूडेंट्स आर नॉट एबल टू गिव द बेसिक आंसर व्हिच आई यूज्ड टू आस्क एंड दे आर आस्किंग न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं. न्यूट्रिएंट्स वी आर गेटिंग फ्रॉम व्हाट? फूड. फूड से हमें क्या मिलता है? न्यूट्रिएंट मिलता है. उस न्यूट्रिएंट से हमारा ग्रोथ होता है. पूरी बॉडी का जो ग्रोथ है वो न्यूट्रिएंट पे डिपेंड करता है. न्यूट्रिएंट कितने तरीके के होते हैं बताइए. कार्बोहाइड्रेट, फैट, विटामिन, मिनरल, ये सारे क्या है? न्यूट्रिएंट है जिससे हमारी बॉडी का ग्रोथ, रिपेयर, जो भी प्रोसेस है, जितने भी टूट फूट के प्रोसेस आपकी बॉडी में चलते रहते हैं वो सब पॉसिबल किसकी वजह से होता है? न्यूट्रिएंट की वजह से होता है. And food is a thing that all people eat and people survive. It's called people. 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 क्या होता है? People. Try improving your English now. Next is malnutrition. Someone has asked. It's called nutrition. Nutrition. What you all are asking? What you all are speaking? I'm not able to understand. कुछ अलग ही आप लोगों की language है. सेडिमेंटेशन को पता नहीं क्या बोल रहे हैं आप लोग. आई टोल्ड नो, इसको छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में तोड़िए और फिर बोलने की कोशिश करिए, आ जाएगा बोलना. ठीक है. मैल न्यूट्रिशन. मैल मीन्स लैकनेस, कमी. किसकी कमी है? न्यूट्रिएंट्स की कमी. तो न्यूट्रिएंट की कमी से जो डिजीज होते हैं या जो प्रॉब्लम होते हैं उनको कहते हैं मैल न्यूट्रिशन. ये ज्यादा जो पुअर पीपल होते हैं जिनके पास बहुत ज्यादा क्या नहीं है, मनी नहीं है, दैट दे आर नॉट एबल टू ईट और न्यूट्रिशियस फूड, बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस फूड नहीं खा पाते. सिंपली दे कैन गेट व्हाट? चपाती और प्याज, और या तो सिर्फ वो चावल ही खा पाते हैं. सारा प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता तो उन सारे लोगों को मैल फंक्शनिंग की प्रॉब्लम होती है. लेकिन जनरली हम लोग क्या करते हैं, एक बैलेंस डाइट खाने की कोशिश करते हैं. रोटी भी खाते हैं, दोपहर में चावल दाल भी खाते हैं, सब्जी, सलाद, सैलड्स, पापड़, दही, व्हाटएवर, देन पिकल, एवरीथिंग यू यूज टू ईट, फ्रूट्स यू कैन, यू आर गेटिंग मिल्क, यू आर गेटिंग विच इज अ बैलेंस, कंप्लीट बैलेंस डाइट. तो इन सारी चीजों से मिलके क्या बनता है? बैलेंस डाइट. तो आप ले ही रहे हैं तो ऐसे लोगों को मैल न्यूट्रिशन नहीं हो सकता. जो लोग प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स नहीं लेते हैं उनको ही क्या होता है? मैल न्यूट्रिएंट्स की प्रॉब्लम होती है. ओके, और कुछ? Yes. Now, what is the formula of carbohydrates? Carbohydrate CnH2n+1. ऐसे तो आपको समझ ही नहीं आएगा. कार्बो, ग्लूकोज का फॉर्मूला मैं बता सकती हूँ बेटा. कार्बोहाइड्रेट तो आप बड़े क्लास में जाके पूछिए. ठीक है. ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C6H12O6. मैम क्या एक बार और बोलिए? बेटा कल पढ़ाया था और मैं कितने बार बता C6H12O6 ना जी, कि जब मैं कुछ एक्स्ट्रा बताऊं तो उसको नोट डाउन कर लीजिए. आई होप यू ऑल हैव रिटन C6H12O6. दोस्तों आर कमिंग रेगुलरली फॉर द क्लास. इफ दे आर आस्किंग समथिंग व्हिच आई हैव टॉट 100 टाइम्स, इट मेक मी फील एंबैरस्ड. बहुत ही बुरा लगता है कि डेली मैं एक ही चीज को बताती हूँ फिर भी आप उसको नहीं लिखते, नहीं समझते, नहीं पढ़ते. C6H12O6 is a formula of glucose. ये याद करना है आपको. कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला याद नहीं करना, ग्लूकोज पढ़ना. कार्बोहाइड्रेट में जो एक कार्बोहाइड्रेट है वो ग्लूकोज के बारे में पढ़ना. मैम ब्रिस्टल स्मॉल हेयर लाइक स्ट्रक्चर विच इज प्रेजेंट इन अर्थवॉर्म बॉडी. अर्थवॉर्म की बॉडी पे हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं विच हेल्प इन मूवमेंट ऑफ दैट अर्थवॉर्म इज व्हाट कॉल्ड ब्रिस्टल. जैसे यू हैव व्हाट हेयर्स इन योर हैंड लेग्स, रोए प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल वैसे ही कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर, स्मॉल वेरी थिन हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन अर्थवॉर्म्स बॉडी. ओके, नेक्स्ट. What is the difference between fermentation and fermentation? What is the difference between fermentation and POC?
What is the full form of TMJOC? I'm not able to hear. Can you speak up once? What is the full form of TMJOC?